दोस्तों देखिए बाघ का चाइल्ड ट्रीटमेंट करते हुए डॉक्टर साहब। लेकिन इसकी कैरोप्रैक्टिक और करेंगे, इसको पकड़ के जो भी है इसको देख हर के। पशु प्रेमी जरूर कमेंट करें इसका पैर अभी भंगा डॉक्टर हुआ है, साहब के बेस्ट परफॉर्मेंस इसको चेक करेंगे। डॉक्टर साहब चेक करेंगे इसको, चेक करेंगे। कैरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट करते हुए डॉक्टर साहब बाघ का। इसका पैर चेक कर रहे हैं अभी डॉक्टर और साहब। कैसे देखिए लास्ट में देखिए फिर से करते बहुत देखिए अच्छा है, एडजस्ट हो गया देखिए। बहुत बेहतरीन। मेरा नहीं बेटा नहीं, प्यार कर रहे हैं हमको, बदतमीजी नहीं कर रहे हैं, देखिए प्यार कर रहे हैं। डॉक्टर साहब अभी इसका एक पैर का भी डॉक्टर साहब के बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए कमेंट जरूर पैर करें। का भी होगा, मेरा अभी थोड़ा सा बहुत ज़्यादा खा लिया है और थका हुआ है। डॉक्टर साहब बहुत अच्छे प्रैक्टिस करते हैं और आप बिना ट्रेनिंग का प्रैक्टिस ना करके देखिए।